अल्लाह की बनाई एक ऐसी मखलूक जो मरने का नाम ही नहीं लेती है। ये मखलूक अंतरिक्ष में भी जिंदा रह सकता है, जमीन पर भी जिंदा रह सकता है, पानी में भी जिंदा रह सकता है, बर्फ में भी जिंदा रह सकता है, ज्वालामुखी में भी जिंदा रह सकता है, बिना पानी के भी जिंदा रह सकता है, यहाँ तक कि बिना ऑक्सीजन के भी जिंदा रह सकता है। इस मखलूक का नाम है टार्टिग्रेड। इसका साइज 0.05 mm से 1.2 mm तक होता है। इनकी कुछ स्पीसीज -272 डिग्री की ठंड में भी जिंदा रह सकती है। इनको इंसानी आंख से नहीं देख सकते, इनको माइक्रोस्कोप के जरिए देखा जा सकता है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि ये मखलूक कभी नहीं मरता। इनकी नॉर्मली जिंदगी 3 माह से लेकर 30 माह तक होती है। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला है।